Hello friends, welcome to Artificial Life, the art of cooking and home decor. So today we are going to make hash browns. और ये बेसिकली हम इसको कुछ भी कह सकते हैं, पटैटो पैनकेक्स भी. तो करेंगे इसकी रेसिपी स्टार्ट. And friends, if you have not subscribed to my channel, then please subscribe it right now and also hit the bell icon to get all the notifications about my new videos. So let's get started with the recipe. तो यहाँ पे हमने लिया एक मिक्सिंग बाउल एंड हम उसके अंदर यहाँ पे ऐड करेंगे 1 बिग बाउल ऑफ ग्रेटेड पटैटोज. सो बेसिकली ये पटैटोज़ को हमने ग्रेट कर लिया था. एंड इसी के साथ हम यहाँ पे ऐड करेंगे 1 कप ऑफ चॉप्ड अनियंस एंड देन सम ग्रीन चिलीज एंड देन हम इसको अच्छे से करेंगे मिक्स. एंड हम यहाँ पे इसके अंदर ऐड कर रहे हैं 2 टेबल स्पून ऑफ रिफाइंड फ्लावर एंड यहाँ पे मिक्स करेंगे 1 टेबल स्पून ऑफ कॉर्नफ्लावर. सो इससे इसके अंदर क्रंचीनेस आएगा एंड ये बाइंड भी हो जाएंगे अच्छे से. इसको करेंगे हम मिक्स. और ये रेसिपी बिल्कुल अमेजिंग बनने वाली है, बहुत टेस्टी होती है. एंड फ्रेंड्स, शेयर आवर वीडियोस विद योर फ्रेंड्स ऑल्सो. एंड हम इसके अंदर यहाँ पे ऐड कर रहे हैं ब्रेड क्रम्स फॉर द क्रंचीनेस. अबाउट 1 कप ऑफ ब्रेड क्रम्स वी हैव टेकन. एंड हम यहाँ पे इसके अंदर ऐड कर रहे हैं स्पाइस. सो रेड चिली पाउडर 1/4 टेबल स्पून ऑफ वी हैव टेकन एंड देन हाफ टेबल स्पून ऑफ रेड चिली फ्लेक्स एंड देन हाफ टेबल स्पून ऑफ ऑरिगेनो. एंड इसको कर देंगे इसके साथ मिक्स. एंड यहाँ पे हम इसके अंदर ऐड कर रहे हैं सॉल्ट. अकॉर्डिंग टू योर टेस्ट यू कैन मेक ऐड सॉल्ट. एंड यहाँ पे हम इसको मिक्स करेंगे थोड़ी से बटर मिल्क के साथ. तो यहाँ पे हमने लिया है 1 कप ऑफ बटर मिल्क अराउंड. सो हम इसको इसके साथ करेंगे मिक्स और एकदम इसका एक बैटर सा बन जाएगा. सो इसके अंदर हमने और बटर मिल्क ऐड करा है एंड ये बिल्कुल रेडी है. सो ये बिल्कुल बाइंड भी हो रहे हैं. सो हमको इसको चेक करना है कि बाइंड हो रहे हैं क्या. सो दे आर रेडी. तो अब हम एक पैन लेंगे, एक नॉन स्टिक तवा, और उसके ऊपर हम drizzle करेंगे सम ऑयल. एंड हम हमारे बैटर को इसके ऊपर करेंगे एंड इसको किसी भी शेप में हमें बना लेना है. तो वॉट एवर शेप यू वॉन्ट यू कैन मेक. तो ऐसे ही हम हमारा सारा बैटर तवे के ऊपर रखेंगे एंड एक उसको परफेक्ट शेप दे देंगे. एंड वी हैव टू कुक दिस ऑन मीडियम फ्लेम. एंड यहाँ पे हम इसको कवर कर रहे हैं लिड के साथ फॉर अबाउट 5 मिनट्स. इसको कुक करेंगे 5 मिनट्स के लिए. एंड देन 5 मिनट्स हो गए हैं. तो अब हम इनको करेंगे फ्लिप. सो दे हैव गेट गोल्डन ब्राउन कलर. एंड यहाँ से भी हम इसको थोड़ा कुक करेंगे फॉर अबाउट 2 मिनट्स. एंड हमारे हैश ब्राउन्स हो गए रेडी. अब हम इनको करेंगे सर्व. इसी तरह से हम हमारा इसका दूसरा बैटर भी बना लेंगे, मतलब दूसरा बैच. सो दे आर रेडी. थैंक्स फॉर वॉचिंग फ्रेंड्स. इसको करेंगे चीज़ के साथ सर्व. डू लाइक एंड सब्सक्राइब टू आर्टिफिशियल लाइफ.